दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Redmi 9A मोबाइल का एयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके ऊपर हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका एक कवर हटा दे और इसका सबसे पहले अपने बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है। उसके बाद डिस्प्ले जैक निकाल दे और एंटीना वायर को डिस्कनेक्ट कर दे और उसका मेन बोर्ड मोबाइल के पैनल से निकाल दे। तो ये मोबाइल के पैनल में आप देख सकते हैं ये छोटा सा एयर स्पीकर लगा हुआ है, इसको निकाल दे। अगर इसमें गर्द वगैरह हो तो इसको साफ़ कर दे। अगर आवाज़ स्लो आ रही हो, इसके टच साइड से जो सुराख होते हैं उसको भी साफ़ कर दे। अगर उससे ना हो तो फिर इसमें नया एयर स्पीकर लगा कर इसमें मेन बोर्ड लगा दे मोबाइल के पैनल में। उसके बाद डिस्प्ले जैक लगा दे, एंटीना वायर को कनेक्ट कर दे और आखिर में बैटरी को कनेक्ट कर दे। उसके बाद इस पर ये बैक कवर सीधा रखकर इसको जब ये इसी तरह से बैठ जाए फिर इस पर पेच लगा दे। तो दोस्तों आपने इस पर वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगाए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और स्क्रीन को तोड़ देंगे। इसके बाद इस पर यह बैक कवर सीधा रखकर इसको साइड से थोड़ा सा जोर दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है।